मेरी जान, ये मुंबई है, यहाँ पे सब होता है। वो देख रहे कॉकटेल टावर, नई बिल्डिंग बनी है, 3 छोड़ तेरे को 10 फ्लैट मिल जाएंगे। जिसने भी तेरे को वकील बनाया ना बॉस, ठीक ही किया उसने। एक ही बिल्डिंग में अलग अलग फ्लोर पे तीनों बीवियां और सबसे ऊपर तू। मैं क्यों? अब तेरे से मिलने के बहाने तीनों को मिल लिया करूंगा, कोई शक भी नहीं करेगा। यार एक तो मेरे को वैसे केस नहीं मिल रहा, तू ऊपर से और खर्चा करा रहा है। मैं करूंगा ना खर्चा, रोक ही रहा है। यार मैं वेलकम टू कॉकटेल टावर, वेलकम टू कॉकटेल टावर मेरी जान। मेरी एडवाइस से शिव राम कृष्ण ने कॉकटेल टावर में 3 फ्लैट तो ले लिए। अब देखते हैं कितने सुकून से कटती है इसकी जिंदगी। 2 बीवियां